दोस्तों ये काली चींटियां ढेर सारी मिठाइयों को लेकर अपने घर जा रही थी, लेकिन रास्ते में लाल चींटियां उनका रास्ता रोकने के लिए रेलवे ट्रैक पर एक कार रख देती हैं। तभी काली चींटियां अपना रास्ता बदल देती हैं, जिसके बाद लाल चींटियां उनका पीछा करने लग जाती हैं। और जब काली चींटियां की ट्रेन इस टनल से गुजरती है तो उस टनल में रहने वाली मकड़ी भी मिठाइयों को देख लालच में आ जाती है और वो भी उनका पीछा करने लगती है। आगे चलकर लाल चींटियां और काली चींटियों की ट्रेन एक ही ट्रैक पर आ जाती है और आपस में टकरा जाती है। तभी मकड़ी भी वहाँ पहुँच जाती है और सारी मिठाइयों को लेकर वहाँ से भाग जाती है। इसमें सबसे ज्यादा फायदा किसका हुआ, कमेंट में जरूर बताना।